गुड गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज मैं आपको हिंदी में पाठ 19 चिड़िया का गीत कविता आपको पढ़कर सुनाऊंगी और आपने इस कविता को अच्छे से याद करना है, ठीक है। और सुनना। पीपल की ऊंची डाली पर बैठी चिड़िया गाती है। वह अपनी मीठी बोली में जग को संदेश सुनाती है। वन में जितने पंछी हैं सब मिलजुल कर रहते हैं। आसमान ही उनका घर है, जहाँ चाहते जाते हैं। इट मीन्स, इसका मतलब ये है कि आसमान में जितने पक्षी रहते हैं वो आपस में क्या करते हैं, बिल्कुल मिलकर रहते हैं। उनका घर कौन सा है? आसमान है। रहते जहाँ वहीं पे अपनी दुनिया एक बसाते हैं। दिन भर करते काम, रात में पेड़ों पर सो जाते हैं। और वो पक्षी क्या करते हैं, दिन भर तो उड़ते रहते हैं बेटा, और रात जब होती है तो वो कहाँ सो जाते हैं? पेड़ों पर सो जाते हैं। आगे देखिए। उनके मन में लोभ नहीं है, पाप नहीं, परवाह नहीं। जग का सारा माल हड़प कर जीने की भी चाह नहीं। वह कहते हैं मानव सीखो तुम हमसे जीना जग में। हम आज़ाद और क्यों, तुमने डाली है बेड़ी पग में। पीपल की डाली पर चिड़िया यही सुनाने आती है। बैठ घड़ी भर हमें चकित कर, गाकर फिर उड़ जाती है। इसका मतलब क्या है कि हमें भी इनसे कुछ सीखना चाहिए, ठीक है। पक्षियों की तरह हमें भी, इंसान को भी आपस में क्या करना चाहिए? मिलजुल कर रहना चाहिए। और जो पीपल की डाली पर जो चिड़िया बैठी है, हमें यही सुनाने आती है। बैठ घड़ी भर हमें चकित कर, गाकर फिर उड़ जाती है। वो थोड़ी देर के लिए बैठती है और गाती है। उसका गाना सुनकर हम सब क्या हो जाते हैं? हैरान हो जाते हैं। इसलिए बच्चों, आपने क्या करना है? इस कविता को अच्छे से याद करना है, ठीक है। जब स्कूल खुलेंगे ना, तो हम आपसे सुनेंगे कितने बच्चों ने इस कविता को अच्छे से याद किया।